पहले आप ये मीम साउंड सुनो। सो गाइस, आप लोग अगर इस टाइप से, जैसे कि मैंने पहले ही साउंड सुन लिया, उस साउंड अगर आपको भी चाहिए, नो कॉपीराइट, मतलब कुछ कॉपीराइट वगैरह नहीं आएगा, तो जस्ट आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना पड़ेगा, ठीक है। और इस वीडियो का नीचे देखो वीडियो सो रहा है, उस वीडियो को फुल वीडियो जैसे आप वॉच कर लोगे, आपको पता चल जाएगा कि कैसे एडिट वगैरह करना है, कैसे डाउनलोड करना पड़ेगा, और कैसे जैसे एडिट करोगे तो आपको नो कॉपीराइट आएगा, कॉपीराइट नहीं आएगा। तो फुल वीडियो जस्ट जाओ और वॉच करो। मिलते हैं नई वीडियो में।